क्या आपको भी बैक पेन की समस्या है तो उसके लिए आपको एक बहुत बेहतरीन एक्सरसाइज बताऊंगा, जिससे क्या कि आपका बैक पेन क्या कि काफ़ी हद तक कम होगा, और क्या कि आप इसमें क्या कि कमर को क्या कि आप काफ़ी स्ट्रॉन्ग कर पाओगे, ठीक है ना। तो उसके लिए क्या करना है, आपने क्या कि कैट कैमल एक्सरसाइज करनी है। बड़ी आसान सी बड़ी सिंपल सी एक्सरसाइज है। तो आपने करना क्या है, आपने देखो ऐसे ये पोस्चर में हो जाना, ठीक है ना। एक बार कमर को नीचे करना, ये कैट वाली होगी। एक बार कमर को ऊपर करना, ठीक है ना, ऐसे ऊपर पूरा लेके जाना, फिर ऐसे करके नीचे करना। बहुत ज़्यादा रेपिटेशन नहीं करनी है और इतनी स्लो में आपने क्या की एक्सरसाइज करनी है। आप इन एक्सरसाइज को करोगे आपको क्या कि बहुत बेहतरीन आपको रिजल्ट मिलेंगे। आप ऐसे ही इसको कंटिन्यू करोगे तो आपको रिजल्ट मिलेंगे।